बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 5 अक्टूबर 2025 के दिन और सुबह के 6 बजने वाले तमाम दरियाओं के हवाले से आपको अपडेट कर देता हूँ। बारिशों का ये सिलसिला ख़ासा तगड़ा और शदीद किस्म का है। तेज़ आंधी है 70 से 80 किलोमीटर की रफ्तार में। और रात गए में एक बारिशी सिलसिला था जो मगरब से मशरक़ की तरफ गया और डेरा इस्माइल ख़ान से आगे जो मुख्तलिफ़ इलाके हैं बक्कर के या खुशाब या आगे की तरफ बढ़ता गया। और शदीद किस्म की बारिश भी और यालाबारी भी। और बक्कर के जो मनाज़िर हमने देखे हैं कि बड़े मोटे दाने गिरे हैं और हथेली पर जैसे एक ही समा जाता है उसका हजम वगैरह, जिस तरह से आपने भी देखा, हमने भी वो तस्वीरें देखी हैं। फिर आगे खुशाब, वादी सुन, या दीगर बहुत सारे इलाकों में शदीद किस्म की यालाबारी हुई है। और ये यालाबारी का जो सिलसिला है ये रहेगा, कल और परसों भी रहेगा, अपनी शिद्दत के साथ बारिश बरसाएगा। और आज रात गए दोबारा एक सिलसिला जो है इसी खैबर पख्तूनख्वा के रास्ते दोबारा लिया या ऊपर के ऊपरी जो इलाके हैं पोठवार तक, ये सारे इलाकों को अपनी लपेट में लेगा और वस्ती पंजाब से होता हुआ आगे की तरफ बढ़ेगा। एक सिलसिला जो इस वक्त भी लाहौर में मौजूद है, लाहौर से ऊपर जो शुमाल मशरकी हिस्सा है, आप समझ लें कि ऊपर गुजरांवाला, सियालकोट, नारोवाल वगैरह, इन इलाकों में भी बारिश है। जम्मू और कश्मीर में अल सुबह अच्छी खासी बारिश हुई है और वहाँ पर ऑरेंज अलर्ट था और अभी भी वहाँ पर बादल छाए हुए हैं। और कल भी शदीद किस्म की बारिश के इम्कान आते हैं शुमाल मशरकी पंजाब में, अपर पंजाब बलाई इलाकों में, और परसों भी हैं। तो इसी के पेश नज़र जो है इदारों ने बताया था कि दरिया चनाब में बल्कि दरिया चनाब में उन्होंने कहा था कि दरमियाने सूचे दर्जे का सैलाब बन सकता है। और PTM पंजाब ने भी तो कहा था कि 1 लाख या 1.5 लाख बन सकता है। और अब जिस तरह से आल सुबह बारिश हो रही है या वहाँ पर जो हम एक्यूमुलेटेड टोटल प्रेसिपिटेशन का देखते हैं तो उसमें जो ऑरेंज अलर्ट नज़र आ रहा है, यही ऑरेंज या रेड अलर्ट जो है वो पिछला जो सैलाबी रेला गुजरा है उस वक्त भी जम्मू डिवीज़न में यही थी कि जम्मू डिवीज़न के 10 अजला हैं तो उसमें इसी तरह की बारिश थी। और रजौड़ी वगैरह जो डिस्ट्रिक्ट हैं वहाँ पर स्कूल्स आज भी बंद किए गए हैं। और डोडा, किश्तवाड़, इन इलाकों में भी शदीद किस्म की बारिश है। और दरिया चनाब के जो इलाके हैं जहाँ पर यानी चनाब के साथ जो लोग हैं उनको भी थोड़ा आगाह कर दिया गया था कि आप थोड़ा जो है एहतियात करें इस हवाले से, क्योंकि डलस्टी डैम से भी रात को कुछ न कुछ पानी छोड़ा गया है। उसकी अभी मैंने कोशिश की है कि कहीं से डाटा मिल जाए कि कितना पानी छोड़ा गया या कितना जो है और नदी का जो जल स्तर वो कहते हैं कि अपनी ज़बान में, या उसका लेवल या उसका बहाव जो है फ़्लो वो कितना है, 2 मीटर है, 4 मीटर है, 6 मीटर है, या कितने हज़ार क्यूसेक वहाँ से छोड़ा गया, इस बारे में अभी तो ख़बर नहीं है। लेकिन रात गए अलाल सुबह जो बारिश हुई है इस हवाले से अगले चंद घंटों में मराला पर लेवल पानी का बढ़ेगा। अभी तो सिर्फ 16,000 क्यूसेक है, डाउन स्ट्रीम और अप स्ट्रीम मेरे ख्याल में 30-35 हज़ार क्यूसेक होगा, क्योंकि बाकी नहरों को दिए जा रहा है। सतलुज की बात करते हैं तो पोंग डैम से पानी का जो डाउन स्ट्रीम है वो 50,000 था, या पीछे थोड़ा कम करके 43,000 कर दिया गया। तो ऑलमोस्ट 50,000 कोई इतना ज़्यादा ख़तरे वाली बात नहीं है। पीछे हिमाचल प्रदेश में भी बारिशें हैं, आज भी, कल भी, परसों भी। तो देखो आगे चलकर वो BBMP क्या फ़ैसला करती है। फ़िलहाल जो पानी छोड़ा जा रहा है इससे तो कोई ख़तरा नहीं है, क्योंकि 10,000 गंडा सिंह वाला पर पहले से मौजूद है और ये ज़्यादा से ज़्यादा 20,000 पे दोबारा चला जाएगा। और भाखड़ा से अभी वो नॉर्मली छोड़ रहे हैं 25,000 टर्बाइनों के ज़रिए, और मेरे ख्याल में 8-10 हज़ार जो है वो स्पिलवेज़ के ज़रिए खोला जा रहा है। हरीके पर जो है वो भी लेवल जो है 32,000 आप स्ट्रीम था, बाकी नहरों को देकर कोई 10-12 हज़ार क्यूसेक आगे की तरफ आ रहा था। तो अभी पैनिक नहीं होना, घबराना नहीं है, कोई बड़ा फ़िलहाल सैलाब नहीं है किसी किस्म का। और 2 दिन की बारिश है, अभी डैम भी उनके रहते हैं 1388 तक तो पोंग डैम आ गया था। और मेरे ख्याल में भाखड़ा का लेवल मैंने देखा नहीं है, वो भी 10-12 फुट नीचे है। तो अगर पानी का इतना 2-3 लाख आएगा तो वो उसको स्टोर भी कर लेंगे, थोड़ा बहुत आगे छोड़ेंगे। तो सतलुज के नाज़रीन के लिए भी कोई इतना बड़ा नहीं है कि कोई 2 लाख, 1.5 लाख या लाख या इस तरह का पानी, तो फ़िलहाल ऐसी कोई सूरत हाल नज़र नहीं आती। रावी में जो रंजीत सागर डैम से उन्होंने पानी छोड़ा था 35,000, वही 26,000 जो है जैसा पर है। और शायद आज जिस तरह से लुधियाना या इन दीगर इलाकों में, चंडीगढ़ या ऊपर होशियारपुर वगैरह इलाकों में बारिश है हिमाचल प्रदेश के साथ, और कल भी बारिश होनी है, परसों भी जब मैं देख रहा था वेदर रडार पे। तो हो सकता है कि आगे चलकर जो है कुछ रंजीत सागर डैम से ज़्यादा पानी छोड़ा जाए, या दूसरी तरफ पठानकोट से जो सांबा या कठुआ कश्मीर की तरफ से पानी आता है, जम्मू और कश्मीर से, वहाँ पे भी बारिश है, हो सकता है वहाँ से कुछ आ जाए। तो कुल मिलाकर शायद जस्सर पर पानी का मज़ीद लेवल बढ़ जाए और चनाब का भी बढ़ेगा। रही बात जेहलम की अप स्ट्रीम की, तो जेहलम के अप स्ट्रीम में
ابھی تو کوٹلی پر 2200 क्यूसेक है, सिर्फ 22,000 भी नहीं है, 2200 क्यूसेक है। और आज़ाद पतन से 13,000 क्यूसेक आ रहा है। तो अभी तो आप समझ लें 15-20 हज़ार क्यूसेक जो है आप स्ट्रीम में। और ये बारिश आज रात गए हुई है या आज होगी कल होगी, तो उसके बाद मंगला डैम की आप स्ट्रीम में जेला में कितना पानी आता है तो उस हिसाब से डाउन स्ट्रीम का पानी छोड़ा जाएगा। रात को जो है अपना डिप्टी कमिश्नर जेलम उनकी तरफ से वो एक पेज मतलब एक पोस्ट बनी हुई थी जिसमें उन्होंने बताया था कि मंगला डैम की डाउन स्ट्रीम में पानी का बहाव बढ़ा सकते हैं, काफ़ी बड़ा हो सकता है। और लोगों को कहा था कि वो महफूज मकामात पर चले जाएं, यही लफ्ज़ लिखा हुआ था, इंतहाई एहतियात करें ये वो। तो लग रहा था कि उनके कहने पर 1.5-2 लाख क्यूसेक डाउन स्ट्रीम में जा सकता है, इस तरह की मतलब उनका जो, क्योंकि उन्होंने नशेबी इलाकों का कहा था, लेकिन वो भी कोई इतना ज़्यादा ख़तरे वाली बात नहीं है। अब सिंध की बात करते हैं तो डाउन स्ट्रीम सिंध में निचले दर्जे का उन्होंने कहा अभी तो तरबेला डैम से 91,000 क्यूसेक छोड़ा जा रहा है। और आप स्ट्रीम में बारिश वगैरह है तो अब देखो डाउन स्ट्रीम में कितना पानी छोड़ते हैं। तो कुल मिलाकर हासिल कलाम काबुल के में भी थोड़ा बहुत पानी 10,000 अभी आ रहा है, उसकी ट्रिब्यूटरीज़ में या मुआवन दरियाओं में थोड़ा बहुत पानी आ सकता है। तो इस पूरी गुफ्तगू का ख़ुलासा ये है, बल्कि ख़ुलासे से कबल आप सुन रहे हैं तो थोड़ा सा अपनी उंगली का ले जाएं उस बटन पर। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरा चैनल चश्मे साकी इसको सब्सक्राइब कर दें। बहुत शुक्रिया जो दोस्त अब आप कर चुके हैं, उनका भी शुक्रिया। न्यूज़ सब्सक्राइबर्स को वेलकम कहता हूँ। तो इस गुफ्तगू का ख़ुलासा ये है कि किसी भी दरिया में फ़िलहाल कोई सैलाबी सूरत हाल नहीं। सारे दरिया रावी, सतलुज, रावी, चनाब, जेहलम, सिंध, काबुल अपने अपने मकामात पर मामूल के मुताबिक बह रहे हैं। लेकिन आगे चलकर जो अगले नेक्स्ट 48 से 72 घंटे हैं वो बहुत ही अहम है। तमाम दरियाओं में कुछ न कुछ पानी आ सकता है, ख़ासकर जो है और चनाब में और जेहलम में शायद थोड़ा पानी आ जाए दोनों में। और रावी में भी 26,000 तो चल रहा है, थोड़ा बहुत और आ जाए, शायद 50,000 तक जसर चला जाए जिस तरह से बारिशों के इम्कानात हैं। और सतलुज में भी 10,000 तो गंडा सिंह वाला पर है, तो 10-20 हज़ार शायद और बढ़ जाए। तो ये इस तरह की सूरत हाल। अब डाटा मैं शेयर कर देता हूँ। सतलुज में गंडा सिंह वाला पर 10,000, सुलेमान की पर 9200 और इस्लाम पर 15,000। अच्छा, ये हो सकता है 4-5 घंटे कबल का डाटा है, नया डाटा अपडेट थोड़ा लेट होता है, तो हो सकता है इस दौरान बारिश होती रही है। तो किसी भी दरिया में जो इब्तदाई मकामात है जैसे गंडा सिंह वाला है या रावी का जस्सड़ है या चनाब का मराला है या जेहलम का अप स्ट्रीम जो है वो कोटली या आज़ाद पतन है, तो इनमें थोड़ा इजाफा हो चुका हो। लेकिन मैं आगे चलकर जब नया डाटा आता है तो फिर मैं आपको अपडेट कर दूंगा। अब गंडा सिंह वाला पर 10,000 है, सुलेमान की पर 9200, इस्लाम पर 15,000, रावी में जसर पर 26,000, शाहदरा पर 22,000, बल्लो की पर 28,000 और सिदनई बराज पर 0 है। दरिया चनाब में मराला पर 16,000, खान की पर 14,000, कादराबाद पर 0 है, चनियोट ब्रिज पर 2200, त्रिमू बराज पर 0, पंजनद पर 18,000। दरिया जेला में मंगला डैम के अपस्ट्रीम कोटली में 2200 क्यूसेक और आज़ाद पतन पर 13,000, ये भी चंद घंटे कबल का हो सकता है, अब बारिश की वजह से इजाफा हो चुका हो। मंगला डैम से 9,000 क्यूसेक, रसूल पर सिखराज 0 है। दरिया सिंध में तरबेला डैम से 91,000, काबुल दरिया में 10,000, कालाबाग पर 81,000, चश्मा पर 87,000, तौसा पर 74,000, गुड्डू पर 95,000, सखर पर 75,000 और कोटरी पर डाउन स्ट्रीम 83,000 क्यूसेक है। बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।